हेलो फ्रेंड्स, किरण टेक एंड टेस्ट में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। मेरे वीडियो के नीचे दिए रेड बटन सब्सक्राइब को दबाएं, साथ ही बेल आइकन को भी लाइक बटन को हिट करना ना भूलें। फ्रेंड्स, आइए फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं चीज़ स्टिक्स, जिसको हम माइक्रोवेव में ग्रिल मोड पर बनाएंगे। थोड़े स्पाइसी बनाएंगे, जो कि टी टाइम स्नैक है। चाहे तो आप कभी भी बना सकते हैं, लेकिन आप इसको टी टाइम स्नैक की तरह यूज़ करें, खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। आइए देखते हैं हमने क्या लिया है। मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है, जिसको मैंने इस तरह से लंबे लंबे स्टिक्स में काट लिया है। पनीर थोड़ा ड्राई होना चाहिए, इसके अंदर पानी नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। 2 से 3 टीस्पून लेना है मैदा। वाइट नमक ये हम स्वाद अनुसार ऐड करेंगे। काला नमक आधा चम्मच, काली मिर्च आधा टीस्पून, सभी चीज़ें हम आधा टीस्पून लेंगे। अमचूर पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च 1 टीस्पून लेंगे। गरम मसाला आधा टीस्पून लेंगे। स्पाइसेस आप फ्रेंड्स अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़े से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो आप इसी क्वांटिटी में डालें तो बहुत अच्छा स्पाइसी बनते हैं। अगर थोड़े से कम चाहते हैं तो आप इसमें मिर्च और नमक थोड़ा सा कम कर सकते हैं। हमने इनको बिल्कुल ड्राई मिक्स करना है। इसमें अगर ज़रूरत पड़े तो ज़्यादा से ज़्यादा हम 1-1.5 चम्मच के आसपास पानी यूज़ करेंगे। अदरवाइज़ हम इसमें पानी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि पनीर जो है ऑलरेडी वेट होता है, गीला गीला होता है। सारे स्पाइसेस इसमें मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें हम 2 टीस्पून मैदा डाल लेंगे। हमने इसको एक तरह से मैरिनेट करना है, ताकि जो सारे स्पाइसेस हैं और जो मैदा है इसकी कोटिंग इसके ऊपर अच्छे से हो जाए। हम इसको मिक्स करेंगे, हल्के हाथ से मिक्स कर लीजिए, या फिर इसको जो हम बाउल है इसको थोड़ा सा हिलाकर इस तरह से मिक्स करेंगे, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। 1 से 2 टीस्पून आप इसमें ऑयल ऐड कर लीजिए। चाहे तो आप इसमें क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। बिल्कुल हल्के हाथों से इसको मिक्स करेंगे, क्योंकि पनीर बहुत सॉफ्ट होता है और जब हम इसको मिक्स करते हैं तो इसके पीसेस जो है थोड़े टूट जाते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान में रखते हुए हल्के हल्के हाथों से इस तरह से इसको मिक्स करें। पूरी तरह से इसके ऊपर सभी चीज़ों की कोटिंग हो जाए, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मिक्स करें। थोड़ा सा पानी हम ऐड करेंगे। देखिए मैंने कितना थोड़ा सा पानी लिया है। हमें इसको बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है। ऊपर नीचे इसको पूरी तरह से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीज़ स्टिक्स फ्रेंड्स खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। जिस तरह से आप फ्रेंच फ्राइज बनाते हैं, आलू से बनाते हैं, ठीक उसी तरह से ये बनती हैं। और इनका खाने का स्वाद जो है, पनीर तो वैसे ही टेस्टी होता है, तो थोड़े से जब इसमें स्पाइसेस हम ऐड कर लेते हैं तो ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। हल्के से स्पून से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। चाहे तो आप हाथ से करें या फिर बाउल को हिलाकर करें, पर करें थोड़ा सॉफ्टली। कम से कम पनीर जो है टूटे, ऐसा ध्यान रखें आप। क्रिस्टी प्लेट के ऊपर मैंने ब्रश से ऑयल लगा लिया है और सभी पीसेस को एक एक करके हम इसके ऊपर रख लेते हैं। जो पीसेस थोड़े टूट जाते हैं फ्रेंड्स, उनको भी इसी तरह से आप रख लें, वो भी रोस्ट हो जाएंगे। थोड़े छोटे रहेंगे बट वो यूज़ होंगे पूरी तरह से, टेस्ट वैसा ही होगा। थोड़ा सा साइज़ जो है, क्योंकि पनीर टूटता ज़रूर है, थोड़ा सॉफ्ट होता है, इस वजह से सभी पीसेस को हमने ऐसे रखना है। चाहे तो आप इसको, अगर आपके पास माइक्रोवेव में ऑयल फ्री कुकिंग वाला मोड है, जैसे स्लिम फ्राई हो या ज़ीरो ऑयल हो या डाइट कुकिंग हो, तो उसमें आप इसको बना लें। अदरवाइज आप सिंपली इसको ग्रिल मोड पर बनाएं। ग्रिल तो सभी के माइक्रोवेव में तकरीबन होता है। अगर सिंपल ग्रिल है किसी के पास तब भी होगा, अगर कन्वेक्शन वाला है तब भी होगा। तो ग्रिल मोड आपके सभी के माइक्रोवेव में होता है, तो आप इसको सिंपली माइक्रोवेव में ग्रिल मोड पर बनाएं। हम इसको तकरीबन 15 मिनट आपको इसको ग्रिल करने में लगेंगे, और 15 मिनट में हम इसको एक बार इसकी साइड टर्न करेंगे, थोड़ा सा ऑयल उस पर लगा देंगे। जब पूरी तरह से ये बन जाएंगी, 15 मिनट इसको लगेंगे, तब उसके बाद आप इसको निकाल कर किसी भी सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। अदरवाइज आप इसको ऐसे ही सर्व करें तो भी ये बहुत ही स्पाइसी है। इसको इसी तरह से हम सेट करके ग्रिल मोड पर लगा देते हैं। ग्रिल मोड जब भी आप यूज़ करें तो ध्यान रखें, उसके लिए आप हायर रैक यूज़ करें,
क्योंकि ग्रिल के जो एलिमेंट्स होते हैं माइक्रोवेव में वो टॉप पे होते हैं। ग्रिल में ऊपर की तरफ से सेक लगता है, इसलिए हायर रैक का यूज़ ज़रूर करें। माइक्रोवेव में हम ग्रिल मोड सेट करके इसको 15 मिनट के लिए लगा देंगे। अगर आपके माइक्रोवेव में टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा है तो उसमें आप थोड़ा सा टाइम 12 मिनट के आसपास में सेट कर सकते हैं। थोड़ा कम है तो आप पूरे 15 मिनट लगाइए। 15 मिनट में बहुत ही अच्छी ये रोस्ट हो जाती है। 7 या 8 मिनट के बाद आप इसको बाहर निकालें और इसमें ऑयल लगाएं, ऊपर से ब्रश के साथ ऑयल लगाएं और इसको बहुत आराम से सावधानी से इसको टर्न करें। पनीर गर्म होने के बाद और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, तो उस टाइम ये ज़्यादा टूट सकता है। इस वजह से इसको ध्यान रखें कि आप जब इसको टर्न कर रहे हो बहुत ही सॉफ्टली टर्न करें। टर्न करने के बाद हम दोबारा से इसको माइक्रोवेव में रख देते हैं। जो बाकी का हमारा 7 मिनट का समय बचा है उतने में ये पूरी तरह से रोस्ट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, टाइम कंप्लीट होने के बाद हमने इसको बाहर निकाल लिया है। आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो चुका है और देख सकते हैं आप ये पूरी तरह से रोस्ट हो चुके हैं, ग्रिल हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप जब भी चाहें चीज़ स्टिक्स बना सकते हैं। टी टाइम स्नैक है, पनीर सभी को पसंद होता है और इस तरह से अगर इसको थोड़ा सा स्पाइसी बनाया जाता है तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। रेडी है चीज़ स्टिक्स सर्व करने के लिए। आप इसको किसी सॉस के साथ या फिर इसी तरह से, क्योंकि ये बहुत स्पाइसी हैं, ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। प्लीज़ कीप ऑन वॉचिंग माई वीडियोज़। लाइक बटन को हिट करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग।